जाना चाहिए। ये है 24/7 न्यूज़ गलीसिया। हम कब पहुँचेंगे? पता नहीं अब क्या। हेलो, सब ठीक तो है? हमें जल्द से जल्द चंतादा पहुँचना है। मेरे हस्बैंड की पूरी फैमिली वही है। देखिए, मेरे ख्याल से यहाँ से वापस लौटना ही सही रहेगा। क्या? इसी वक्त नहीं लौटे तो यहीं फंसे रह जाएंगे, क्योंकि यहाँ से कहीं नहीं जा पाएंगे। अच्छा, आपका शुक्रिया। शुक्रिया। लोग अपने घरों को छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं।